आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके सैमसंग फ़ोन में साउंड नहीं आ रहा है, सैमसंग फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग में आएंगे तो नीचे आइए। नीचे आने पर ये साउंड एंड वाइब्रेशन आएगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे अगर आपके फ़ोन में ये म्यूट सेलेक्ट है तो ऊपर ये साउंड आएगा, साउंड पे क्लिक करिए और नीचे आइए। नीचे आने पर आएगा ये वॉल्यूम पे क्लिक करिए। अगर आपके फ़ोन में कोई वॉल्यूम है जो कि म्यूट है इस तरीके से तो इसे आगे करिए। तो वॉल्यूम एडजस्ट होने के बाद इस तरीके से बैक आ जाइए और अब चेक करिए आपके फ़ोन में साउंड आ रहा है। बट अगर फिर भी साउंड नहीं आ रहा है तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग में नीचे आइए। सेटिंग में नीचे आएंगे तो ये सॉफ्टवेयर अपडेट आएगा, इस पर क्लिक करिए। ऊपर डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे क्लिक करिए। चेक करिए अगर आपके फ़ोन में कोई अपडेट आया है तो फ़ोन को अपडेट करिए। अगर कोई अपडेट नहीं आया है तो बैक आइए। बैक आएंगे तो अब सेटिंग में ऊपर ये जनरल मैनेजमेंट पे क्लिक करिए। नीचे आइए, नीचे ये रीसेट आएगा, रीसेट पे क्लिक करिए और नीचे आकर आएगा रीसेट ऑल सेटिंग्स, रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करिए। अब नीचे ये रीसेट सेटिंग्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। तो ये करने से कोई डेटा कुछ डिलीट रीसेट नहीं होता है, बस आपके फ़ोन में सेटिंग्स रीसेट होती है। तो रीसेट सेटिंग पे क्लिक करिए और अपने फ़ोन का लॉक पासवर्ड एंटर करिए। उसके बाद आपका फ़ोन एक बार रीबूट होगा, बंद होकर अपने आप ऑन होगा। तो ये सेटिंग्स रीसेट करिए। उसके बाद अब चेक करिए आपके सैमसंग फ़ोन में साउंड आ रहा है। तो इस तरीके से सैमसंग में साउंड प्रॉब्लम ठीक करें। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।